ଅତିଥିଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ନିବେଦିତା ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ କୁବର ଯାହାକୁ ଅପେକ୍ଷା ଥିଲା ରାକେଶ ଅଭିଯୁକ୍ତ ରାକେଶ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସି ରାଜଧାନୀରେ ପହଞ୍ଚିଛି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ପହଞ୍ଚିଛି ଯେଉଁ କଥା କୁହାଯାଉଥିଲା ଯେଉଁ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସରେ ହିଁ ସବୁ ଗୁମର ରୁଚି ରହିଥିଲା ଯାହାକୁ ଅପେକ୍ଷା ଥିଲା ରାକେଶ ପହଞ୍ଚିଛି ସିଧାସଳଖ ନେଇ ଚାଲୁଛୁ ସେଇ ଘଟଣାସ୍ଥଳକୁ ଯେଉଁଠାରେ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ସୁଶାନ୍ତ ସାହୁ ଅଛନ୍ତି ସୁଶାନ୍ତ ରାକେଶକୁ ହିଁ ଅପେକ୍ଷା ଥିଲା ରାକେଶ ହିଁ ସବୁ ତଥ୍ୟର ଖୁଲାସା କରିବ ସେଇ ରାକେଶକୁ ଅପେକ୍ଷା ରହିଥିଲା ଆଉ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସରେ ରାକେଶ ଆସି ବର୍ତ୍ତମାନ ପହଞ୍ଚିଲାଣି ତାଜା ଅପଡେଟ୍ କ'ଣ ଆସୁଛି ତାଜା ଚିତ୍ର କ'ଣ ଅଛି ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବୁ ସୁଶାନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ ନିବେଦିତା ପାଖାପାଖି ପାଞ୍ଚ ମିନିଟ୍ ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି ଯାଜପୁର ପୋଲିସ ଏବଂ କୁଆଖିଆ ପୋଲିସ ସେମାନେ ଅଭିଯୁକ୍ତ ରାକେଶକୁ ନେଇ ଏ ସ୍ଥାନରେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ମୁଁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ସେ ସିଧାସଳଖ ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖିବେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଏଇ ଯେଉଁ ରହିଛି ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ ଯେଉଁଠିକି 26 ତାରିଖରେ ରାକେଶ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଝରାଫୁଲକୁ ନେଇକି ଆସିଥିଲେ ଏବଂ ସେଥିରେ ରାତିରେ ତାଙ୍କର କ'ଣ ତାଙ୍କ ଭିତରେ କ'ଣ ହେଇଥିଲା ଏବଂ କ'ଣ ପାଇଁ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହେଇଛି ଯେଉଁଟାକି ବର୍ତ୍ତମାନ ଏକ ରହସ୍ୟ ଘେରରେ ରହିଛି ଯେଉଁ ଝରାଫୁଲଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସିନ୍ ରିକ୍ରିଏସନ୍ କରିବାକୁ ତାଙ୍କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠିକି ଅଣାଯାଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସିଧାସଳଖ ଦୃଶ୍ୟ ଯେଉଁମାନେ ସବୁ ଅଧିକାରୀମାନେ ରହିଛନ୍ତି ଯାଜପୁର ପୋଲିସର ଅଧିକାରୀ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ରହିଛନ୍ତି ତା ସହିତ ଅନ୍ୟମାନେ ଅଧିକାରୀ ମଧ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସର କିଛି ଜଣ ଅଧିକାରୀମାନେ ରହିଛନ୍ତି ତା ସହିତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସିଧାସଳଖ ଦୃଶ୍ୟ ସେ ଯେଉଁ ରହିଛି ସେ ଯେଉଁ ହୋଟେଲର ସେ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସର 201 ନମ୍ବର ରୁମ୍ ଯେଉଁ ରହିଛି ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ରୁମ୍କୁ ତାକୁ ସେଠି ନିଆଯାଇଛି ଏବଂ ତା ସହିତ ସିନ୍ ରିକ୍ରିଏସନ୍ ଯେଉଁଟାକି 26 ତାରିଖ ରାତିରେ କ'ଣ ଘଟିଥିଲା ଏବଂ କ'ଣ ପାଇଁ ସେଦିନ ଯେଉଁ ଆସିଥିଲେ ଏଇ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍କୁ ସେମାନେ ଆସିଲା ପରେ ସେ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ରେ କ'ଣ କ'ଣ କରିଥିଲେ ଏବଂ ସେସବୁରେ ମଧ୍ୟ ସେମାନେ ସିନ୍ ରିକ୍ରିଏସନ୍ କରିବେ ତା ସହିତ ଅନ୍ୟ ଯେଉଁ 3 ଜଣ ରହିଥିଲେ ଏଇ ଯେଉଁ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ର କର୍ମଚାରୀ 2 ଜଣ ଲେଡ଼ିଜ୍ ଏବଂ ଜଣେ ଜେଣ୍ଟସ୍ ଯେଉଁ କର୍ମଚାରୀ ରହିଥିଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ନେଇକି ଯାଜପୁର ପୋଲିସ ପକ୍ଷରୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପଚରା ଉଚରା ମଧ୍ୟ ଜାରି ରହିଥିଲା ସେମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଅଣାଯାଇଛି ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ ଆସି ଏଠି ପହଞ୍ଚିଥିଲେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବାକୁ ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରିଥିଲୁ ଯେ କ'ଣ ସବୁ ତାଙ୍କୁ ପଚରା ଉଚରା ଚାଲିଛି ଏବଂ କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ତେବେ କ'ଣ କ'ଣ ରହିଛି ତଥ୍ୟ ସେସବୁର ଖୁଲାସା ହେବ ଅଭିଯୁକ୍ତ ରାକେଶ ବର୍ତ୍ତମାନ ପହଞ୍ଚି ସାରିଛି ସେ ଓୟୋ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ ସେ ଧର୍ମବିହାର ସ୍ଥିତ ଶିବସାଇ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ରେ ରାକେଶ ପହଞ୍ଚି ସାରିଛି ଯାହା ବର୍ତ୍ତମାନର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଖବର ଯାହା ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି କି ଅଭିଯୁକ୍ତ ରାକେଶ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡେମୋ ଦେଖାଇବ ଆଉ କିଛି ସମୟ ପରେ ସେ ଚିତ୍ର ମଧ୍ୟ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇବୁ ଆମ ସୁଶାନ୍ତ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ଲଗାତାର ଭାବେ ସେଇଠାରେ ଅଛନ୍ତି ଆମକୁ ତାଜା ଅପଡେଟ୍ ଦେଉଛନ୍ତି ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ରାକେଶକୁ ନେଇ ଯେଉଁ ଚର୍ଚ୍ଚା ଆଲୋଚନା ଝରାଫଳଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ପଛରେ ପ୍ରକୃତରେ ରାକେଶ ହିଁ ଏକା ନା ତା ସହିତ ଅନ୍ୟ କିଏ ଅଛି ଯେଉଁ ରାକେଶର ସହଯୋଗୀ ଏବଂ ଯେଉଁ ସ୍କୁଟିର ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଥିଲା ସେ ସ୍କୁଟି କ'ଣ କଲା ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଝରାଫୁଲଙ୍କ ମୋବାଇଲ ସେଥିରୁ ଅନେକ ତଥ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଝରାଫୁଲଙ୍କ ମୋବାଇଲ ମଧ୍ୟ କେଉଁଠାରେ ଅଛି ତାହା ଜଣାପଡ଼ିନାହିଁ ଏସବୁ ଭିତରେ ଯାଜପୁର ପୋଲିସ ଯେତେବେଳେ ତଦନ୍ତ କରୁଛି ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାଜପୁର ପୋଲିସ ସଫଳ ହୋଇପାରିଛି କି କାହିଁକି ନା ରିମାଣ୍ଡ ଆଜି ହେଉଛି ଦ୍ୱିତୀୟ ଦିନ ରିମାଣ୍ଡ ଆଉ ମାତ୍ର ହାତରେ ଗୋଟିଏ ଦିନ ରହିଲା ଏସବୁ ଭିତରେ ପୁରା ଘଟଣାରୁ କିଭଳି ପର୍ଦ୍ଦାଫାସ କରାଯିବ ଏସବୁ ପାଇଁ ପୁରାପୁରି ଜୋରସୋର ଭାବେ କୁଆଖିଆ ପୋଲିସ ପ୍ରୟାସ କରୁଛି ଏସବୁ ଭିତରେ ରାକେଶ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଗତକାଲି ଯାଇଥିଲା ଘଟଣାସ୍ଥଳ ଡେମୋ ଦେଖାଇବା ପାଇଁ କିନ୍ତୁ ଫେରି ଆସିଥିଲା ଆଜି ଆସି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ପହଞ୍ଚିଛି ଯେଉଁ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ କୁହାଯାଉଛି ସେ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ରାକେଶ ଏବଂ କୁଆଖିଆ ପୋଲିସ ଆସି ପହଞ୍ଚନ୍ତି ପୁଣି ଥରେ ସୁଶାନ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ଫେରିବି ସୁଶାନ୍ତ ତାଜା ଅପଡେଟ୍ କ'ଣ ଆସୁଛି ଦେଖନ୍ତୁ ନିବେଦିତା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ସେ ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି ଅଭିଯୁକ୍ତ ରାକେଶ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଯାଜପୁର ପୋଲିସ ଏବଂ କୁଆଖିଆ ପୋଲିସ ବର୍ତ୍ତମାନ ନେଇ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ସେମାନେ ଯେଉଁ ରହିଥିଲେ 26 ତାରିଖ ରାତିରେ ଯେଉଁ ଶିବସାଇ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ୍ ସେଠି ମଧ୍ୟ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଯେଉଁ ସିନ୍ ରିକ୍ରିଏସନ୍ କରିବାର ଅଛି ସେଦିନ ଯେଉଁ ରାତିରେ କ'ଣ ଘଟଣା ଘଟିଥିଲା ଏବଂ ଯେଉଁ ରହସ୍ୟ ମୃତ୍ୟୁ ରହିଛି ଝରାଫୁଲର ତାଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ କେମିତି ହେଲା ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଉଛି ଯେ ଫୁଡ଼ ପଏଜନିଂ ଯୋଗୁଁ ଯେଉଁଟାକି ରାକେଶ ତାଙ୍କ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଦେଇଥିଲେ ଯେଉଁ ଫୁଡ଼ ପଏଜନିଂ ଯୋଗୁଁ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି କିମ୍ବା ଏହା ପଛରେ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ରହସ୍ୟ ରହିଛି ସେ ମଧ୍ୟ ଆଜି ଯେଉଁ ସିନ୍ ରିକ୍ରିଏସନ୍ କରାଯାଉଛି ସେ ତାପରେ ଜଣାପଡ଼ିବ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ମଧ୍ୟ କହି ରଖୁଛି ନିବେଦିତା ଯେଉଁ 3 ଦିନିଆ ରିମାଣ୍ଡରେ ତାକୁ ନିଆଯାଇଥିଲା ଆଜି ରାତି ପାହିଲେ ତାଙ୍କର ରିମାଣ୍ଡ ଅବଧି ସରୁଛି ତେଣୁ ଏଇ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଆଜି ଚେଷ୍ଟା କରିବ ଯେ ଯାଜପୁର ପୋଲିସ ତାଙ୍କଠାରୁ ସବୁକିଛି ତଥ୍ୟ ଆଦାୟ କରିବା ପାଇଁ ଅନ୍ୟ ଗୋଟେ ସବୁଠୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି ଅନ୍ୟ ଜଣେ ଯିଏ ରହିଥିଲେ ତାଙ୍କ ସାଥୀ ତାଙ୍କର ବର୍ତ୍ତମାନ କୌଣସି ପତା ମିଳିନି ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ଧରିବାରେ ପୋଲିସ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ବିଫଳ ହୋଇଛି ଏବଂ ତା ସହିତ ଯେଉଁ ସ୍କୁଟିରେ ସେମାନେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କୁଆଖିଆ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେଉଁ ଝରାଫୁରର ମୃତ ଶରୀରକୁ ନେଇଥିଲେ ଏବଂ ସେଇଠି ଯେଉଁ ଫୋପାଡ଼ି ଆସିଥିଲେ ସେମାନେ ଯେଉଁ ସ୍କୁଟିକୁ ବ୍ୟବହାର କରିଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ନେବା ପାଇଁ ସେ ସ୍କୁଟିକୁ ମଧ୍ୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ପୋଲିସ ସିଜ୍ କରିନାହିଁ ଆପଣ ଯେଉଁ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ମଧ୍ୟ କହୁଥିଲେ ଝରାଫୁଲର ମୋବାଇଲ ଝରାଫୁଲର ଯେ ପୁରୁଷ ବନ୍ଧୁ ଥିଲେ ରାକେଶ ସିଏ ମଧ୍ୟ କହିଥିଲେ ଯେତେବେଳେ ଝରାଫୁଲର ଡେଡ଼ବଡ଼ି ଯେଉଁ ଫୋପାଡ଼ିଥିଲେ କୁଆଖିଆ ପାଖରେ ସେଇଠି ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ମୋବାଇଲଟାକୁ ଫୋପାଡ଼ି ଦେଇଥିଲେ କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ତାଙ୍କର ସେ ମୋବାଇଲ ମିଳିନାହିଁ କିମ୍ବା ଆଉ ଯଦି ସେ ମୋବାଇଲ ବି ମିଳିଲା ସେଥିରୁ ମଧ୍ୟ ବହୁତ କିଛି ତଥ୍ୟ ମଧ୍ୟ ପୋଲିସକୁ
को हासिल हो पार एवं जहाँकि जो प्रमाण चलती से प्रमाण दिगरे सहायक हम पूर्व आप देखी साइंटिफिक टीम स्पेशल स्क्वाड ता सहित जाजपुर पुलिस और कमिशनरेट पुलिस गोटे मिलित टीम आसी जो होटेल रही जो 26 तारीख जो होटेल राति काटते सेठी चढ़ाव करते से चढ़ाव करापर जो डस्टबिन रही से किसी गुरुत्वपूर्ण जिनस नहीं अन्य जो से जो रूम टे थिला से रूम रूम बहु किसी गुरुत्वपूर्ण तथ्य हासिल करते जोटा कि मैंने जो तदंत कर तदंत में सहायक है भाया जिनस किसी हासिल करतेपर से रूम टी सिल करदे जाते बर्तमान आज नहीं कि रूम टी बर्तमान से जो रही है से दिन 26 तारीख में कौन कौन घटना घटी से सब सीन रिक्रिएसन कर पूर्व कही रखुच्छे जो कुआखिया पाखे जो से नहीं शबटी जो राकेश और तार सहयोगी फोपाड़ी थे सेगुड़िक राकेश सीन रिक्रिएसन कर सारी जाजपुर पुलिस द्वारा सेगुड़िकारी सहित आउ गोटे कथा यो गेस्ट हाउस आप देखुं जोटी से रही है से गेस्ट हाउस तीनज कर्मचारी को नहीं जाजपुर पुलिस पचराउचरा कर पचराउचरा कर विभिन्न तथ्य से हासिल कर सहित आउ गोटे गुरुत्वपूर्ण कथ रही जो रही जो राकेश रही जो बंधु रही जो मैंने जी सहायक होता है नहीं कि जो कुआखिया से फोपाड़ी थे धरवे बर्तमान सुधा पुलिस विफल होती अन्य गोटे कथा जे रही है रेस्टोरेंट मालिक को पुलिस डाक पचराउचरा करेस्टोरेंट मालिक जो प्रतिक्रिया से कहवा कथा जितेबाद से आसी झरापुल एटिक आसी सेतु असुस्थ थे असुस्थ थे कि सब बड़ गुरुत्वपूर्ण कथ जी सेत असुस्थ थे तेज कौनपाई कौन जगह को निजाई कौनपाई नहीं कि चिकित्सा कराई नथिले ए घटना को जदि आपण देखिबे घटना पर विभिन्न राकेश को दिया जायतिला घटनास्थल को किंतु राकेश डेमो देखाइबा परिवर्तन सेतारु फेरी आसीतिला कोटना कोटी को जाय परे सेठारे पुलिस विफल होइतिला तबे आज जेबळी भाबे गेस्ट हाउस को राकेश को निया जायछि वो अनेक किछि तथ्य सामना को आसी पारे कि केते बेळु राकेश को गेस्ट हाउस को अडा गला केते समय धरी वर्तमान ता भितरे तदंत चली छे ने कोनोसी तथ्य देबा को चाहेबे ना पाखापाखी 10 मिनट पूर्व निवेदिता अणा जाता वर्तमान सुधा जो रही रूम नंबर 201 सेठी वर्तमान से माने एवं जो सीन रो रिक्रिएसन किमिति होता से दिन जो 26 तारीख में कौन घटी कौन तक होता से सबूर वर्तमान सुधा से जो सीन रिक्रिएसन चली सहित वर्तमान पुलिस अधिकारी मैंने जो तीनज अधिकारी को नहीं कि पचराउचरा कर जो गेस्ट हाउस कर्मचारी मैंने अच्छा जितेबाद समस्त आसी पहुँची थे आम समस्त प्रतिक्रिया नाक चेषा करूँ कि किए कौन से प्रतिक्रिया दे नथिले आपण देखि परथिबे सीधा सळख दृश्य वर्तमान मु कैमरा पर्सन को अनुरोध करबि से सीधा सळख दृश्य देखिबे ए जो गेस्ट हाउस रहिछि ए गेस्ट हाउस रे वर्तमान चल वर्तमान कह गले समस्त जो जाजपुर पुलिस एवं कुआखिया पुलिस रो कर्मचारी माने अछन्ति ता सहित मुख्य अभियुक्त जाकु कुआ जाउछि झोरापुल घटना रे जे राकेश जो तांको पुरुष बंधु से मध्ये रहिछन्ति ता सहित आपण जो घटनाटी कहुतिले से स्थान को जो नइथिले कुआखिया को सेटी सीन रिक्रिएशन करि नथिला किंतु वर्तमान एटी मध्ये से करिवे कि नाही एटा मध्ये सबुट बड गुरुत्वपूर्ण कथा आप देखिपे वर्तमान जहाँ कि से वर्तमान पहुँची सारी भितर रही सीन रिक्रिएसन पूर्व आप जो गेस्ट हाउस जो कमिशनरेट पुलिस जाजपुर पुलिस कुआखिया पुलिस और सहित फोरेन्सिक टीम कहवा और स्पेशल स्क्वाड रोटे मिलित स्क्वाड गठन होता है से गठन हो सारापर यह स्थान को चढ़ाव कर विशेष भाव में जो रही है 201 नंबर रूम 201 नंबर रूम को चढ़ाव कर सहित बहु गुरुत्वपूर्ण तथ्य सीज कर जोटा कि तदंत से सहायक हे बोली कहुला आउ गोटे कथा सब बड़ गुरुत्वपूर्ण कथा हूँ झराफुल जो मोबाइल व्यवहार करते से मोबाइल टी वर्तमान सुधा पुलिस सीज करने को विफल हो जहाँकि राकेश जितेबाद स्टेटमेंट देते जितेबाड़ डेड बॉडी को नहीं फोपाड़ापी से मोबाइल टी फोपाड़ दे आसते बोली कितु बर्तमान सुधा पुलिस एक प्रकार विफल हो मोबाइल टी खोजारे सहित अन्य जन जो रही राकेशर बंधु धरवे विफल होनेपक्ष आज बर्तमान एटी अणा एवं सीन रिक्रिएसन करा जायछि एवं सीन रिक्रिएसन परे बहुत किछि तथ्य हासिल तांको पाखरु करा जिवो जहा कि तदंतर सहायक हो बोली आशा करा जायछि निवेदिता तबे सुशांत गोटे कथा हला जोंबळी भाबे आपण जानिथिबे गेस्ट हाउस रे सेई जो 9 घंटा प्रकृतरे से 9 घंटा रे कोन घटितला एवं विशेष करी जेतेबेले असुस्थता अनुभव कले जहा राकेश पूर्वरु बयान रखुतला जे विशेष सूत्ररु खबर आसीतला कि राकेश सा कहुतला कि सकाळ उठला बेळु देखितला कि जोरापुलंकर कोनोसी कारणवशत फेणो बारतला जेउति पई से भयभीत होई जायतले ताकु मयरभंज रे बापे चाहुतले किंतु जाजपुर रे से भयभीत होई गले जेतु एको कार त
ତାଙ୍କୁ ଫଲୋ କରୁଥିଲା ସେ ଭୟଭୀତ ଥିଲେ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଫିଙ୍ଗି ଦେଲେ ଇଏ କୋଟନା କୋଟି ରାକେଶ ଗୋଟେ କାହାଣୀ କହୁନି କି ଏବଂ ପୋଲିସ ନିକଟରେ ଯେତେବେଳେ ରାକେଶ ସବୁ ବୟାନ ରଖିବ ସେଥିରେ କେତେ ସତ୍ୟତା ରହିଛି ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ସେଭଳି କୌଣସି ସୂଚନା ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି କି ପୋଲିସ କେଉଁ କେଉଁ ତଥ୍ୟ ସବୁ ରାକେଶକୁ ପଚାରୁଛି निश्चित भाव निवेदिता आपड़ जो कथा कहतु प्रथम जो रोज फूड पॉइजनिंग कथा फूड पॉइजनिंग कथा जो उठी राकेश जो प्रथम जो राकेश सरेंडर करते से घटना मजदूर जो पचारि पुलिस से जो फूड पॉइजनिंग कथा कही है और सी झराफुल को मारी ना और फूड पॉइजनिंग जो मृत्यु होती से घटना जो गोटे पर गोटे जो सीसीटीवी फुटेज भाइराल होता है जो रेस्टोरेंट जो खाई जाकर जो सीसीटीवी फुटेज टी भाइराल होता से रेस्टोरेंट मालिक को पाखक जाते प्रतिक्रिया सी कही जितेबाला स्थान को आसी झराफुल जो से स्थान को आसी असुस्थता अनुभव करुँगर से जो रेस्टोरेंट से बांति करता कही अंपक्ष जो कहते जो खावा कथा रेस्टोरेंट से कह कथा झराफुल जो रेस्टोरेंट रही रेस्टोरेंट रु कि खाई ना जहाँ सहित से रेस्टोरेंट आसवा पूर्व असुस्थता अनुभव करते बर्तमान सेठ से कौटी जाते से कथा से कही ना जहाँकि झराफुल को जितेबाला क्षमा करेंगे जो राकेश को रिमांड को नहीं सहित पुलिस विभिन्न दिग्वर विभिन्न कथा पचरा उचरा करूँ विभिन्न तथ्य हासिल करता अन्य गोटे कथ रोच सबुठ बड़ रहस्य रोचे जदि से रेस्टोरेंट को आसवा पूर्व देह खराब थी और से असुस्थ अनुभव करते कौ मेडिकल को निजाइला ना आउ गोटे सबुठ बड़ गुरुत्वपूर्ण कथ जो जब घटना घटला और सका जितेबाला जो डेडबडी को यठू नहीं कुआखिया पर्यटन गले प्रथम तो से चेष्टा करते मयूरभंज नापी कि बाटर दुई तीन जगार जो जेहेतु देखिले लोक मैंने डाउट कले और विभिन्न प्रश्न पचारे से एक प्रकार भयभीत हो जाते जहाँफल कुआखिया निकट से फोपाड़ी दे पलि आसी जो फोपाड़ी दे से आसी जाते से विभिन्न प्रसंग कह गलेठ एत बाट नेमी और गेस्ट हाउस जेहेतु से रही गेस्ट हाउस इन आउट्र प्रोसीजर रही तेज आउट कला समय किए केवल देखला ना आम जहाँ सूचना मिलूँ जो रही गेस्ट हाउस किसी कर्मचारी से पुलिस को सूचना देतेबू नहीं गले से कह कथे से मरी जाइंट बोली किसी कही ना से कह कथे प्रश्नवाची सृष्टि करूनी कि दुई दिन धरी आज आज दुई दिन बीतवाक बसला आज द्वितीय दिन रिमांड अवधि रही राकेश लगातार भाव दुई दिन धरी जाजपुर पुलिस कॉरिडोर रे रही किंतु वर्तमान सुधा पुलिस कौन तथ्य उगाड़ी पारनी आ सब बड़ कथा जहाँ झराफुलों बापा कहते राकेश जी परिमाण में दायी ता सहयोगी समान भाव में दायी तेणु जहाँ सहयोगी ना सामना को आसुच्छी कहीं वर्तमान सुधा पुलिस निकट में पहुंच पारानी शेखर पाखे जो स्कूटी व्यवहार कर स्कूटी कार एवं झराफुलों मोबाइल जहाँ कि अन्यतम सहायक हे जहाँ तदंत प्रक्रिया को सहायक हे जो मोबाइल व्यवहार कर झराफुलों मोबाइल बर्तमान के एक तो पुलिस पाखे बर्तमान सुधा स्पष्टोक्ति नाई गणमाध्यम आगे पुलिस प्रतिक्रिया रखा कौन प्रकार नाराज कौटना कौटी जाजपुर पुलिस फेल मारुची कि तदंत प्रक्रिय तेबे जो भाव आम लगातार भाव से ताजा चित्र आपको देखाऊ धर्मविहार गेस्ट हाउस परिसर जो गेस्ट हाउस ही सब गुमर लुचि रही जोठारे कि झराफुल पुरुष बंधु रात्रि जापन करते 9 घंटा बीताई थे प्रकृत में से दिन रात कौन घटी केवल राकेश रूम रे थिला ना राकेश सहित अगर कई थी जो सहयोगी शेखर ना सामना को आसूसी शेखर गला कड़े या सहित जो स्कूटी व्यवहार कर स्कूटी कहीं सहित झराफुल मोबाइल वर्तमान के जाजपुर पुलिस दुई दिन धरी रिमांड अवधि सर को बसला दुई दिन धरी राकेश को पचराउचरा किंतु वर्तमान सुधा झाड़पुर जाजपुर पुलिस कौन प्रकार कौन तथ्य गणमाध्यम को आणुना किंतु वर्तमान सुधा पुलिस केउं सब तथ्य हासिल करती ता मध्य जणाउना ये सब भितर अनेक प्रश्नवाची सृष्टि होवल झराफुल मृत्यु प्रकृत में हत्या ना एक दुर्घटना ए प्रश्न आसूची और ए प्रश्न जितेबाला आसूची प्रश्न यह आसूची जितेबाला झराफुल नहीं पुरुष बंधु जनक जाते पोखरीपुर स्थित लिंगराज स्टेशन निकटस्थ जो रेस्टोरेंट को खावा जाते राकेश एका बिरयानी खाई जहाँ होटेल कर्मचारी प्रतिक्रिया सामना को आसूला जे राकेश एका बिरयानी खाई तेणु एथर गोटे कथा स्पष्ट जे से होटेल कौन त्रुटि विच्युति नाला कौन से बिरयानी खावा द्वारा कौन फूड पॉइजनिंग ना निशान आसुनला
तबे जेते बेले एते समय धरी सेमाने पाखापाखी अर्ध घंटारु 45 मिनिट पोखरी पोर्ट स्थित सही रेस्टोरेंट रे बिताइतिले ता परवर्ती समय रे जा चित्र सामना को आसुचे सेमाने ओयो होटल धर्मव्यास स्थित सिपसाई होटल को गले जेउठारे कि सेमाने रात्रि यापन करथिले। प्रकृत रे एक कथा सेतेबेले सामना को आसुचे जे जेतेबेले 9 घंटा धरी सेमाने होटल ले थिले सेठारु किछि खाइबा ऑर्डर करथिले कि जेतु गतकाली जाजपुर कुआखिया पुलिस गेस्ट हाउस रो 3 जण कर्मचारी को नै पत्रउत्रा करिछि। प्रकृत रे कोन पत्रउत्रा करा गला जो डस्टबिन रो कथा सामना को आसुचि कि चापजिति जिनिस आपजनक जिनिस सामना को आसिचि। प्रकृत रे डस्टबिन रे कोन थला एक कथा मध्य प्रश्नवाची सृष्टि करछि। ए सबु के नै अधिक आलोचना करबा पुनि थरे सुशांत को पाख को जिबा को चाहेबे। सुशांत लगातार भाबे से गोटिए प्रश्न रहइबो ताजा अपडेट कोन आसुचि काईना राकेश वर्तमान से गेस्ट हाउस रे अछि जाजपुर पुलिस मध्य से गेस्ट हाउस रे अछि जोरदार तदंत चालिछि। प्रकृत रे कोनोसी सुराग मिलिबो आपन को लागुछि सुशांत? निश्चित भाव निवेदिता देखु जो ताकू आनी जो जाजपुर पुलिस जो तीन दिनिया रिमांड रे आनी राति पाइले से जो रिमांड अवधि सरुच आपण गोटे कथा मध्य कहते जो रिमांड को अणा जाता है राकेश को सेतबले मध्य जाजपुर पुलिस जो झरापुलर परिवार लोक डाकी पर सदस्य मैंने पहुँची से गोटाए प्रकार मानने गणमाम आगे दाबी रखुचर जो घटन जो राकेश रही जी दायी और सहित जो राकेश सहयोगी जी कि मानने जो झरापुलर सबर नहीं कि वाख्या पर्यटन फोपाड़ी मानने सहयोग करता सीए से सामान दायी कहते सहित पर पक्ष एक प्रकार दाबी करते जो ये घटन जो मैंने सब संपृक्त अच्छा केवल राकेश संपृक्त अच्छी केवल सहयोगी संपृक्त अच्छी से भावुंज घटन अंत किसी जन संपृक्त थपारती से कहते घटन जी भी सब संपृक्त अच्छा से विरुद्ध में कठोर कठोर कार्यानुष्ठान ग्रहण करतमान देखा चाहिए बर्तमान देख सिन करिया परे से माने बाहर को बाहर को वर्तमान आसीबे वर्तमान आप देखिपे जो जाजपुर पुलिस एवं कमिश्नरेट पुलिस एवं सुस्थ जो रही स्क्वाड मैंने रही आसी पहुँचती आ कि समय पर पूर्व निला पखापाखी एटू 20 मिनिट पूर्व निला रूम भितर को जेहेतु गेस्ट हाउस भितर को निला से जो से दिन 26 तारीख में कौन सब घटना घटी कौन सब घटी सीन रिक्रिएसन करने न्यायला बर्तमान किसी समय व्यवधान पर सी बाहर को आप सीधा साल दृश्य देखिपे से जो रही शिवसाई गेस्ट हाउस जोटी झरापुल पुरुष बंधु राकेश जे कि 26 तारीख राति कटे बर्तमान आप देखिपे सीधा साल दृश्य देखिपे आई समय पर सी आसबे तेज आसे आम प्रतिक्रिया ना चेषा करवा जे सब रही पुलिस अधिकारी और अन्य मैंने जी रही प्रतिक्रिया ना चेषा करवा तेज से दिन कौन घटना घटी सहित कौन बर्तमान अभय कौन मध्य जो राकेश कौन कौन सीन रिक्रिएसन कला ना नहीं एवं ये घटना विषय में किसी कहला ना नहीं अबिका इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू हो अरे यार आता सार कोई भी सार कोई भी तेरे को सार दियो सार सार कौन कोई जाए सार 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 कौन सार सार कोई भी सार कोई किसी भी सार कोई किसी भी अरे सार हंगिया ला हंगिया ला मोटा भी ला चलो कहीं तो बकौल तेबे आमे से ताजा चित्र आपण माने सिद्धासर को देखु छंती जो जाजपुर पुलिस एमबले बाबे आसी राकेश को डेमो देखैबा पई आनितला। प्रकृत रे प्रतिक्रिया नवा पई मध्य आमे बारंबार चेष्टा करछु हम प्रतिनिधि मध्य चेष्टा करछंती आमे सेही चित्र आपण को देखाउछु। प्रोसीडियर जीवा के हमें जाऊ छु इन्वेस्टिगेशन सरले हमें आपन को जणे सर की मिलिलानी के ताटू मु अब मु एती कहबी आपन को सर पोस्टमार्टम रिपोर्ट रे किछ सामने को सुचे सुनत इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू होउ छी हमर जेएमटी प्रोसीडियर होबा कथा होउ छी इन्वेस्टिगेशन सरले मु आपन जणेबी सर राकेश सर की मिलिला की तारो छुट्टी की बात मोबाइल सर एतु को जे हाथ काट दे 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 हाथ काट दे
तेबे आमे से प्रतिक्रिया सुनाउतलु इन्वेस्टिगेशन चालीची परवर्ती मुहूर्तरे खूब शीघ्र समस्त कथा सामना को आसीबो एवं सब कथा जणाई दिया जिवो। ये थिला जाजपुर पुलिस रा प्रतिक्रिया जाम प्रतिनिधि हमको सुनाउतले। ये सही समय रा ताजा चित्र आमे आपनको देखाउछु। जाजपुर पुलिस अधिकारी माने जेमुली बाबे आसीतले भुवनेश्वर पुलिस एवं जाजपुर कुआखिया पुलिस एवं या सहित अभियुक्त राकेश मध्ये आसीतला जेउठारे सीन रिक्रिएशन कथा जो कुआ जाउतला ताकू मध्य गेस्ट हाउस मध्य को निया जायतला। प्रकृतरे गेस्ट हाउस मध्य रे कोन सब आलोचना करा गला ता परवर्ती मुहूर्त रे सुशांत को सहित आलोचना कला परे होय तो जणा पड़िबो। किंतु आमे सेई प्रतिक्रिया सुनाउथलु जाजपुर पुलिस से जा प्रतिक्रिया रखुतले कि तदंत चली छि खूब शीघ्र समस्त कथा सामना को आसीबो होय तो परवर्ती मुहूर्त रे पुलिस प्रेस मीट करिबो एवं पूरा तथ्य सामना को आनिबो। जेतु वर्तमान सुद्धा कोनोसी तथ्य सेभली लागी नाही जहा को जाउछि। वर्तमान सुद्धा राकेश रो सहयोगी शेखर फेरार अछि आ सहित स्कूटी आ सहित झड़ाफुलों को मोबाइल ये सब वर्तमान सुद्धा लोकलोचन को आसी नाही एवं एहा वर्तमान कहा पाखरे अछि से स्कूटी गला कुआडे शेखर एमिति केउठारे अछि जे जाजपुर पुलिस को एते समय लागुछि शेखर निकट रे पहुँचवा पाई। विभिन्न समय रे देखबा को मिलथाय जे तथ्य प्रमाण नथाय एठारे किंतु सीधा सड़क आत्मसमर्पण करि सारछि अभियुक्त। पुणि सुशांत को पाक को जीवी सुशांत आमे प्रतिक्रिया मध्य सुनुथिलु जे जाजपुर पुलिस पक्षरु जा कुआ जाउतला कि खूब शीघ्र सब कथा सामना को आसीबो एवं आमे आपन को जणाइबु आपन को पाके किछि तथ्य रहिछि कि देखंतु निवेदिता पूर्वरु जतबेले आसीथिले कमिश्नरेट पुलिस एवं जाजपुर पुलिस ता सहित जे रहिथिले फॉरेंसिक्स टीम एवं स्पेशल स्क्वाड से मध्य से दिन आसीथिले एवं पाखापाखी डेढ़ घंटार ऊर्ध मैंने जाते विभिन्न सर्च करते से ही समान कथा कही वर्तमान तदंत चलू तदंत पर जहाँ सबू तथ्य हासिल कर संपर्क में कहे आज आप देखुले आम जहाँ जाजपुर पुलिस प्रतिक्रिया नौलू से सामान कथा कहते वर्तमान किसी कही हेनी तदंत चलू अने गोटे कथा जिते बड़े पोस्टमार्टम कथा पचारूँ से कही ना प्रसंगटी को एड़ाई आउ गोटे गुरुत्वपूर्ण कथा राकेश सीन रिक्रिएशन कलाना ना एवं से घटन कौन केवल गोटाई कथा सी कहते केवल वर्तमान तदंत चली तदंत सरपर जहाँ भी आसी फलाफल से मध्य से गुड़ाक कहे कहते कि वर्तमान जेहेतु तदंत चली किसी कहेनि से प्रतिक्रिया दौरान आप देखिपे वर्तमान जहाँ थी दृश्य जे राकेश को अणा जाता पखापाखी एटी ताकू 20-25 मिनट खंड ये गेस्ट हाउस भितर को निजाइला और 26 तारिख में से जो घटना थी कौन पाई कौन होता 26 तारिख में से विषय में सीन रिक्रिएसन करार कार्यक्रम थी पुलिस निजाइला और पखापाखि 20-25 मिनट सी से रहापर वर्तमान निजाई पुणी आउ थे निजाई वर्तमान जाजपुर निजी अन्य बोधे जो ये जो अणा जाता सीन रिक्रिएसन कराइला याद्वारा किसी गुरुत्वपूर्ण तथ्य हासिल कर पुलिस आम आशा करवा निवेदिता। तबे सुशांत गोटे कथा ला जदियो पुलिस परवर्ती मुहूर्त रे हुए तो प्रेस मीट करिबो एवं अनेक तथ्य सामना को आसीबो ए जो सस्पेंस ए जो झड़ाफुलंक मृत्यु प्रकृत रे एको केवल दुर्घटना ना तंको प्रकृत रे हत्या करा दैछ और जदि हत्या करा दैछ आ पछरे केवल राकेश ना अन्य के कहार संप्रुक्ति रही एक थर मध्य परदा हटिबो। तबे सुशांत गोटे कथा होची जते बेले जो वर्तमान सुधा जाजपुर पुलिस जते बेले तदंत करूची लगातार भाबे दुई दिन धरी पुलिस निकट रे ही राकेश रही किंतु वर्तमान सुधा जाजपुर पुलिस कोनोसी स्पष्टोक्ति दउनांती एवं जा प्रतिक्रिया सुनाउथिले परवर्ती मुहूर्त रे जणा पड़िबो। तबे आशा कोन करा जाय पारे जाजपुर पुलिस रो पारिबा पडिया कुनै मध्य विशिष्ट विभिन्न वरिष्ठ पुलिस अधिकारी मध्य समान प्रश्न उठैलेनी। निश्चित भी निवेदिता देखु जितेबले भी वर्तमान ये घटना देखिपे एत दिन बीतीगला वर्तमान तीन दिन जो रिमाइंडर अवधि आनी राकेश को राति पाइले तार रिमाइंडर अवधि सर तेरे ताठू कौन कौन तथ्य हासिल करना ना ता सहित यू स्थान को सी आसला से ये स्थान में आसिक कौन कौन कला पुलिस को कौन कौन सूचना दे संपर्क में वर्तमान किसी जमापड़ा ता सहित पुलिस पक्षर कौन सी प्रतिक्रिया वर्तमान सुधा रखा जाए ना तेणु ए दृष्टि कहवा गले गोटे प्रकार पुलिस मानने पारियापणिया प्रश्न उठाई जिते कि वर्तमान जो व्यवहार करता कुआखिया फोपाड़ से स्कूटी को धरवे विफल होता सहित अन्य जन जे रही है राकेश सहयोगी धरवे पुलिस विफल हो गोटे बड़ गुरुत्वपूर्ण प्रसंग रही जोटा कि मोबाइल प्रसंग विशेष भाव में से जिते घर लोक जो चैटिंग करते से चैटिंग से निजे करते कि मोबाइल नहीं कि अगर किए चैटिंग करा सब बड़ गुरुत्वपूर्ण
गुरुत्वपूर्ण प्रसंग कहीं सी जो कही चैटिंग द्वारा जे से बंधु सोनाली घर रही है कि वास्तव कथा से सोनाली पाखे रही नथिले एवं राकेश सहित जो 26 तारीख रे जी रही झराफुल बापा जो अभियोग आणुच्चे जो सोनाली नाटी सामना को आसूला से सीधा सड़क जहाँ कहते हैं कौन सी मिछ तथ्य ना जे से जो चैटिंग करा जाइतला सोनाली ना नहीं से चैटिंग ही राकेश करितला कहीं जो लेखा जाऊला जो टेक्स्ट गुड़ी आसूला तामधे कोटा कोटी तालमेल रो ना यही कहूँ जेहेतु जे रही झराफुल सी जो ब्रिलियंट स्टूडेंट सी जिते मेसेज लिखती मेसेज में कौन प्रकार त्रुटि विच्युति आसवा कथा नुहे बापा सीधा सख अभोग कर जे राकेश ही मेसेज करता तेरे जदि राकेश रात 12 मेसेज पठाइला तेल हुए तो से झराफुल मृत्यु हो सारी थी तेणु ये कौटना कौटी गोटे बड़ षड्यंत्र ये पूर्वर षड्यंत्र रचा जाता जो जो थे कि झराफुल जीवन जाए कि निवेदिता आप घटनाटा देखु विभिन्न प्रकार मोड़ नौ देख जितेबाला घटनाटी घटी जगह झराफुल जे रही बाणी विहार ओह्ल पड़ते घर लोक कहीदे देह खराब जो से बस रु ओह्ल पड़ते आग बस टी जी जहाँ कि देखि बर्तमान सी तापर कि समय पर मेसेज करते से कहवा कथा जे से बंधु सोनाली घर अच्छा तेज जो सोनाली नाँटी उठू से सोनाली नाँटी वास्तव में अच्छी ना ना से सब बड़ गुरुत्वपूर्ण प्रश्न और बर्तमान सुधा जे सोनाली किए बर्तमान सुधा पुलिस आईडेंटिफाई करनी अंपक्ष आउ गोटे प्रश्न जदि देखिए जो रही जे सहयोगी राकेशर सहयोगी जी मैं साय कर जो झराफुल शब एठ नहीं कि पाखापाखि 95 किलोमीटर दूर जो कुआखिया फपाड़िया को जो सहयोग करते पुलिस मैंने धरवे विफल हो स्कूटी को मैंने सीज कर पुलिस विफल होती अन्य गोटे प्रसंग देखा जितेबाला घटनाटी घटी से मैंने जो बस रु ओल्ल सहित रूपाली छक चली चली आसी विभिन्न मानने जाते होटेल रेस्टोरेंट को जाते से खाई जहाँ कि मानने सूचना मिलू रेस्टोरेंट मालिक कहवा अनुसार जो रेस्टोरेंट को आसते केवल राकेश ही खाई सहित झराफुल से किसी खाई ना कथा से कहते ये घटनाटी घटला तापर जितेबले दिन आप जानते हैं जो कुआखियारु जो डेडबडी टी मिली और डेडबडी पाखे जो ब्याग था से ब्याग्रु आईडेंटिफाई कर जो ना झराफुल नायक बोली से आईडेंटिफाई करापर जदि देखा यही जो घटन जितेबाला सीसीटीवी विभिन्न स्थानों सीसीटीवी फुटेज जो गुड़ा सब भाइराल होता प्रथम सीसीटीवी फुटेजटा आप जानते जो जाजपुर कुआखियारु आसाला से देखा मिलता जे गोटे स्कूटी दीज पा मझे गोटे झील को बसईक जो नौते जो थे झराफुल शबटी को नहीं जाश्य देखा मिलता तापर आउ गोटे जो सीसीटीवी फुटेज भुवनेश्वर भाइराल होता से सामान दृश्य देखा मिलता तापर टू जो सूचना मिलता है जो स्थान जो रही गेस्ट हाउस से नहीं कि आसी से दिन रात रही है तेज घटनाटी हूँ सतरे जो राकेश जहाँ कहते सीता मारी ना फूड पॉइजनिंग जो मृत्यु होती सी जो कही बास्तव में एक कथा किसी सत्यता रही सी जो तदंत को एक प्रकार बाटबणा करने विभिन्न आल देखा गोटे सब बड़ प्रश्न सहित जो पुरुष बंधु रही थे क्षमा करेंगे राकेश को जो बंधु रही थे पुलिस मैंने गिरफ्त कर बर्तमान सुधा विफल होती पुलिस गिरफ करे पचरा उचरा करे जेहेतु झराफुल जीवित थिले सेते बेले तांकू होटल मध्ये को नै जाइथिले जो गेस्ट हाउस कथा कह जाउ छी राकेश तांकू सेटा को नै कि जाइथिले प्रथमे पोखरीपोर्ट स्थित से रेस्टोरेंट रे बिरयानी खाइथिले राकेश जाकू कि झराफुल खाइ नथिले तेणु एठारे कोनोसी प्रकार रो फूड पॉइजनिंग रो चांस ही नै तबे परवर्ती मुहूर्त रे तांकू नै जाइथिले गेस्ट हाउस यदि गेस्ट हाउस को निया जाइथिला सेठारे कोनोसी खाद्य खाइथिले कि जो कथा को हुए तो गेस्ट हाउस मालिक लुचाइबा को चाहू था जो राकेश जिते बड़े सका झराफुल मृतदेह बाहर करी होटेल मध्य गेस्ट हाउस मध्य बाहर करी बाहर को नहीं गले से कौन से ऑब्जेक्शन करागलानी तेणु ये कौटना कौटी गेस्ट हाउस मालिक कथा लुचाऊँगी कहुपे कि सुशांत देखु वर्तमान जो रही जो जितेबाला रिमांड रे आनी राकेश को जाजपुर पुलिस से विभिन्न प्रसंगे पचराउचरा करते जो गेस्ट हाउस तीन जन कर्मचारी नहीं कि पचराउचरा करते आपड़ देखुए कि समय पूर्व जितेबाला राकेश को अणा जाता से तीन जन कर्मचारी से ही समय आसी दुईज महिला कर्मचारी गेस्ट हाउस जड़े पुरुष कर्मचारी पुलिस पक्षर नि विभिन्न प्रसंगे पचराउचरा करता विशेष भाव से नहींक गले झराफुल डेडबडी टी नहीं गले कहवा कथा जे कि बर्तमान
ବର୍ତ୍ତମାନ ତାଙ୍କ ଦେହ ଖରାପ ଅଛି ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ମେଡିକାଲ ନେଇକି ଯିବାକୁ ଏକଥା କହିକି ତାଙ୍କୁ ଏଠୁ ନେଇକି ଯାଇଥିଲେ। କାରଣ ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯେତେବେଳେ ହୋଟେଲରୁ ଆସୁଛନ୍ତି ଇନ୍ ଆଉଟ୍ ସିଷ୍ଟମ ରହିଛି, ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ସେ ଆସିଥିଲେ ସେ ସୁସ୍ଥ ହୋଇକି ଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଯିବା କଥା ଯେତେବେଳେ ଆସିଲା ସେମାନେ କହିବା କଥା ଯେ ତାଙ୍କୁ ସେ ଅସୁସ୍ଥ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ମେଡିକାଲ ନେଇକି ଯିବାକୁ କହୁଛି, ମାନେ ମେଡିକାଲ ନେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି କହିକି ନେଇଯାଇଥିଲେ। ପ୍ରଥମରୁ ତ ସେମାନେ ଯୋଜନା କରିଥିଲେ ଯେ ତାଙ୍କୁ ନେଇକି ମୟୂରଭଞ୍ଜକୁ ଯିବା ପାଇଁ, କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ରାସ୍ତାରେ ତାଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ଲୋକ ଦେଖିଥିଲେ ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ କଥା ପଚାରିଥିଲେ, ତେଣୁ ସେ ବାଧ୍ୟ ହୋଇକି ଆଉ ଏତେ ବାଟ ଯିବାକୁ ଭୟଭୀତ କରିଥିଲେ ଏବଂ କୁଆଖିଆ ପାଖରେ ଫୋପାଡ଼ି ଦେଇକି ପଳାଇ ଆସିଥିବା କଥା ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି। ଅନ୍ୟ ପକ୍ଷରେ ରହିଛି ଯେଉଁ ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ କଥା ଆପଣ କ୍ଷମା କରିବେ, ଯେଉଁ ହୋଟେଲ କଥା ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି, ହୋଟେଲ ମାଲିକଙ୍କ କଥା ମଧ୍ୟ ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି, ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ସେ ମଧ୍ୟ କୌଣସି ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିନାହାନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ତିନି ଜଣ କର୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ନେଇକି ପୋଲିସ କ'ଣ ପଚରା ଉଚରା କରିଛି ଏବଂ ସେ ସମ୍ପର୍କରେ ସିଏ ମଧ୍ୟ କୌଣସି ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଦେଇନାହାନ୍ତି। ଏବଂ ତା ସହିତ ପୋଲିସକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପଚାରିଥିଲୁ, ପୋଲିସ ମଧ୍ୟ ସେ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ କିଛି ନ କହି ଏଡ଼ାଇ ଦେଇଛନ୍ତି, ବାସ୍ ଗୋଟିଏ କଥା କହୁଛନ୍ତି, ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ତଦନ୍ତ ଚାଲିଛି ଏବଂ ତଦନ୍ତ ସରିଲା ପରେ ଯାହା ଫଳାଫଳ ହେବ ଜଣାପଡ଼ିବ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ। ତ ଆଜି ଯଦି ଦେଖିବା, ଆଜି ରାତି ପାଇଲେ ମାନେ ରାକେଶର ରିମାଣ୍ଡର ଅବଧି ସରୁଛି, ତେବେ ରାକେଶଠୁ କ'ଣ କ'ଣ ତଥ୍ୟ ସବୁ ପୋଲିସ ହାସଲ କରିଛି ଏବଂ ତା ସହିତ ଏଇ ଯେଉଁ ତଦନ୍ତରେ କେତେ ଦୂର ଏଇସବୁ ତଥ୍ୟଗୁଡ଼ିକ ସହାୟକ, ସେଗୁଡ଼ା ଦେଖିବାକୁ ବାକି ରହିଲା। ନିବେଦିତା ନିହାତି ଭାବରେ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସୁଶାନ୍ତ, ଆପଣ ଆମକୁ ତାଜା ଚିତ୍ର ଦେଖାଉଥିଲେ। ତେବେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ସୁଶାନ୍ତ ଲଗାତାର ଭାବେ ଆମକୁ ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ ଏବଂ ଯେଉଁ ଚିତ୍ର ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଉଥିଲୁ ସେ ଚିତ୍ର ହେଇଥିଲା ଯେଉଁ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସ ପରିସରରୁ ଆମେ ଚିତ୍ର ଦେଖାଉଥିଲୁ। ତେବେ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସକୁ ନେଇ ଅନେକ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସୁଥିବା ବେଳେ ରାକେଶକୁ ନେଇ ମଧ୍ୟ ଅନେକ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସୁଛି। ପ୍ରକୃତରେ ରାକେଶର ନିୟତି କ'ଣ ଥିଲା, ରାକେଶ କେଉଁ ପ୍ରକାରର ଚରିତ୍ରର ଥିଲା, କାହିଁକିନା ସେ ଝରାଫୁଲଙ୍କୁ ନେଇ ପ୍ରକୃତରେ ସିରିୟସ୍ ଥିଲା କି ନାହିଁ, ଏବଂ ଯଦି ପ୍ରକୃତରେ ରାକେଶ ଝରାଫୁଲଙ୍କୁ ଭଲ ପାଉଥିଲା ତାହେଲେ କାହିଁକି ଏଭଳି ଏକ ଘଟଣା ଘଟିଲା। ଯଦି ସେତିକି ଆନ୍ତରିକତା ଥିଲା ତେବେ ଝରାଫୁଲ ଯେତେବେଳେ ଅସୁସ୍ଥତା ଅନୁଭବ କଲେ କାହିଁକି ତାଙ୍କୁ ମେଡିକାଲକୁ ନିଆଗଲାନି, ରାକେଶ କେମିତି ଜାଣିଲେ ଯେ ଝରାଫୁଲଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇସାରିଛି, ସେ ସିଧାସଳଖ ମେଡିକାଲ ନେବା ପରିବର୍ତ୍ତେ ବନ୍ଧୁଙ୍କୁ ସହଯୋଗୀଙ୍କୁ ଡାକି ସେ କାହିଁକି ତାଙ୍କୁ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଅଭିମୁଖେ ନେଲେ, ଜଣେ ଅସୁସ୍ଥ ଥିବା ସମୟରେ ଜଣକୁ ଘରକୁ ନେବା ପଛରେ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ ହେଇଥାଇପାରେ ନା, ଇଏ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଷଡ଼ଯନ୍ତ୍ର ରଚା ଯାଇଥିଲା, ଯେଉଁ ଗେଷ୍ଟ ହାଉସର ବ୍ୟବହାର କରାଗଲା, ଝରାଫୁଲଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ହେଲା, ଏକଥା ରାକେଶ ଜାଣିଶୁଣି ତାକୁ ଫୋପାଡ଼ିବା ପାଇଁ ନେଇଥିଲେ, ହୁଏତ ଜାଗା ପାଉନଥିଲେ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ତାଙ୍କୁ ଯାଜପୁର ଦୂରରେ ହୁଏତ ଫିଙ୍ଗିଦେଲେ କେହି ଜାଣିପାରିବେ ନାହିଁ, ଏକଥା ରାକେଶ ଜାଣିଥିଲା ଯେଉଁଥିପାଇଁ ସେଠାରେ ହୁଏତ ଫିଙ୍ଗାଗଲା, ଏସବୁ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସୁଛି। ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାଜପୁର ପୋଲିସ ପ୍ରେସମିଟ୍ କରିନି, ଯାଜପୁର ପୋଲିସ କୌଣସି ଗଣମାଧ୍ୟମ ଆଗରେ ତଥ୍ୟ ରଖିନି, ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏ ରହସ୍ୟ ଉପରୁ ପରଦା ହଟି ନପାରେ। କିନ୍ତୁ ଆକଳନ ଅନେକ କରାଯାଉଛି, ଯେହେତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଝରାଫୁଲ ହେଉଛନ୍ତି ଜଣେ ଶିକ୍ଷିତ ଯୁବତୀ, ରମାଦେବୀ କଲେଜରେ ପାଠ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଯେଉଁଠାକୁ ସେ ଅନେକ ଆଶା ଆକାଂକ୍ଷା ନେଇ ଆସିଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ତାଙ୍କୁ ହତ୍ୟା କରାଗଲା କିମ୍ବା କୌଣସି କାରଣବଶତଃ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହେଲା, ଇଏ ନିହାତି ଭାବରେ ପୁରା ରାଜ୍ୟରେ ହଇଚଇ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି। ତେବେ ଖବର ଉପରେ ନଜର ମଧ୍ୟ ରହିବ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ କ'ଣ ଅପଡେଟ୍ ଆସୁଛି, ଯାଜପୁର ପୋଲିସ କେତେବେଳେ ପ୍ରେସମିଟ୍ କରୁଛି, ପୁରା ତଥ୍ୟ କେତେବେଳେ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି, ୟା ଉପରେ ନଜର ରହିବ। ଟିକନିକ ଅପଡେଟ୍ ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ରହିଥାନ୍ତୁ। ତେବେ ସମୟ ସରିଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ବିଗ୍ ବ୍ରେକିଂକୁ ଏଇଠି ରଖୁଛୁ, ନମସ୍କାର।
नमस्कार अर्गस रो बिग ब्रेकिंग को स्वागत करछु मुचिरमे दर्शक बंधु राज्य पुलिस रो काम कोन एटी पुलिस रो काम होउछि राज्य रे आइन व्यवस्था किबोली चलिछि एवं श्रृंखला रे अछि ना नै ता उपरे तदारक करबा ता उपरे नजर रखबा जदी कोठी विचुति घटुछि ताहले सेठी आइन व्यवस्था को किबोली ठीक करा जाय परबो ता उपरे काम करबा किंतु आज आमे विषयवस्तु रखिछु एवं वर्तमान रो जे आलोचना आमे करबा को जाउछु जे पुलिस बाबू को पाली माने पुलिस बाबू थाना हाजत रे ताला पकाई छंती पूरा सामना रे जदी देखिबे ताला पड़ी किंतु भितरे पुलिस अधिकारी माने बसी सेठरे तास खेलुछती ये चित्र आसुछि वर्तमान पुरी जिला सातपड़ा रु एवं सातपड़ा थाना जो रहिछि से थाना रे वर्तमान सामना रे जदी देखिबे ताला झुलुछि किंतु भितरे पुलिस बाबू माने बसछती एवं तास खेलुछती आपनको सामना रे मध्ये विजुअल रहिछि विजुअल रे पूरा चित्र देखि पाउछन जे चारि जण अधिकारी बसिछन्ती एवं तास खेलुछन्ती तबे सबटो प्रश्न हला जेतेबेले पुलिस स्टेशन 24 घंटा खोला जिबार आवश्यकता रहिछि पुलिस अधिकारी को काम रहिछि थाना रेबे किंतु ये एठी पछपटे करुछन्ती कोन एवं तांकर गेटम मध्ये आपण देखि पाउथिबे पूरा घर जेबेले घरे साधारणत लोकटिए बेस पोशाक धारण करथाय सेबेले बापरे तांकर गेटअप रहिछि एवं एहा सहित समस्ते किभली आराम रे बसछंती एवं तास खेलुछंती ये दृश्य मध्ये सामना को आसुछि एठी कहार जदि व्यक्तिगत कथा आमे कहनु दर्शक बंधु ड्यूटी समय रे हमर ड्यूटी करिवार काम आमे ड्यूटी को आसीछु जो समय रे जो काम करबा पाई समय धार्य करा जाइछि से समय भितरे आमे सेही काम करबा किंतु ये ड्यूटी आवर रहिछि एवं थाना परिसर भितरे जो तास खेल आकु देखि आश्चर्य लागुछि जदि थाना अधिकारी माने एभली काम करुथांती ताले राज्य रे आइन श्रृंखला किभली भाव रे सठिक रहबो कारण अनेक समय रे पुलिस रो कार्यकारिता को नै कि प्रश्न आसे जे पुलिस काम करूनी कोठी विश्रृंखला घटुछि तो कोठी बारे जो भली भाव रे लोक माने दिनकु दिन उद्धत देउछंती चोर कोठी चोर चोरी करुछि तो कोठी नारी निर्यातना होउछि ये सब घटना सामना को आसुछि किंतु ता भितरे तळे पुलिस रो कार्यदक्षता नै सबले प्रश्न सृष्टि हुए सेथिपाई ये विजुअल देखेबाकू चाहूँचु जे पुलिस बाबू एठी काम कौन थिला जदि से बारे खेलबाकू चाहूँचंती हुए तो समस्त पर्सनल लाइफ अच्छे व्यक्तिगत समय जो समय आम ड्यूटी समय नुहे तापर आम खेली पारा कि मनोरंजन करना ना कि वर्तमान जो दृश्य आप देखुं ये हूँ थाना परिसर दृश्य माने थाना रो गेट रे माने ताला पकाई किंतु भितरे वर्तमान जो तास खेलुथिबार दृश्य मध्ये सामना को आसुछि तबे पूरा घटना कौन थिला ए संपर्क रे जानिबा पई हम सहित सीधा सळख जुड़ी होछन्ती हम प्रतिनिधि कालूचरण जुड़ी होछन्ती कालू वास्तविक घटना कौन थिला आपण एतळे जाई पहुँचिथिले चित्र कौन देखथिले निश्चित बाबा चिन्मय गोटे अभावन दृश्य बोली कह जापर अपरपक्षर पुलिस किभली कर्तव्य कार्य करग्न चित्र सामना को आसी कारण कहीं जिते मो सरकार लागू होती विशेष भाव में यह पुलिस मुख्य भूमिका रही मो सरकार किंतु अपरपक्ष गोटे कथा कहींपर से जो सतपड़ा फांडीटी अच्छी ताकि ब्रह्मगिरी थाना अधीन रही सतपड़ा फांडी अधीन रही कृष्णप्रसाद ब्लक्र सतोटी पंचायत अर्थात जे सतपड़ा आप जानते हैं सतपड़ा जेहतु पर्यटन स्थल देश विदेश में शीत दिन देश विदेश पर्यटक मान आसता पूरी सतपड़ा जातीय राजपथ यह दायित्व रही है सतपड़ा फांडी किंतु सतपड़ा फांडी चित्र देखने क्योंटी ना क्योंकि वारी हो कि वास्तव में फांडी रही पुलिस कर्मचारी मैंने केवर्त से कौन करते भिडियो हम सीधा सड़क देखा मिलूँ फांडी ताला फांडी रे गेट रे ताला पड़ी भितर कितु भितर जो आम भितर को प्रवेश करते अर्थात भितर वीडियो जो देखु से भितर जो थाना बीएसएच रही जो कि कॉन्फ्रेंस कॉल कर पुलिस विभाग पक्षर शहे मध्यम जी जोजोग करते से तमाम सीट गुड़ाक आप देखिपे चित्र संपूर्ण सीट फांका पड़ी किंतु परवर्त पाखे एक रूम अच्छी जो जगार कि समस्त पुलिस कर्मचारी मैंने कहुपर ड्रेस काढ़ी पुलिस ड्रेस काढ़ी से चास् खेल में माति संपर्क जो पचरा जाता से सीधा सख गोटे अजब जुक्ति करते आमे जो भी भाव में जो भिडटी उत्तोलन होता से मध्यम से भिडियो उत्तोलन मध्यम से पुलिस कर्मचारी मैंने नाली आखि देखा कही किए संपर्क भिडियो कहीं उत्तोलन होलिक यह क्योंकि क्यों गोटे बड़ प्रश्नवा सृष्टि चिन्मयी एत पर्यटकों सुरक्षापी सतपड़ा फांडीटे रही फांडी में कि कार्य होती नहीं कि बड़ प्रश्नवा सृष्टि होपरपक्ष थाना गेट्रे ताला पड़ता बेल थाना पाखे एक रूम भितर समस्त पुलिस कर्मचारी मैंने जो चास् खेल
ତାହେଲେ ଡ୍ୟୁଟି କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ଅବହେଳା କରିଛନ୍ତି ବୋଲି କୁହାଯାଇପାରିବ। ଏହା ଉପରେ ଗୋଟେ ଦୃଢ଼ ତଦନ୍ତ ହେବାର ମଧ୍ୟ ଆବଶ୍ୟକ ହେଉଛି ଚିନ୍ମୟୀ। ଏହା ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଯେ ଏସ୍ପି ଅଛନ୍ତି ପୁରୀ ଏସ୍ପି ଦୃଢ଼ ତଦନ୍ତ କରିବା ସହିତ କେଉଁ ଅଧିକାରୀମାନେ ଆଜିକା ଦିନରେ ଡ୍ୟୁଟିରେ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଦୃଢ଼ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ହେବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଞ୍ଚଳ ଦାବି ହେଉଛି। କାରଣ କାହିଁକି ନା ଯଦି ସାତପୁରା ଅଞ୍ଚଳ କଥା କହିବା ବିଶେଷ ଭାବରେ ବ୍ରାଉନ୍ ସୁଗାର ବେପାର ହୁଏ, ବିଶେଷ ଭାବରେ ଜୁଆ ଖେଳିକି ଯେଉଁ ଅଧିକାରୀମାନେ ଏଠି ତାସ୍ ଖେଳୁଛନ୍ତି ସେମାନେ କେଉଁ ଅଧିକାରୀ, ସେମାନଙ୍କର ସେଭଳି କିଛି ଯେଉଁ କ୍ୟାଡର ରହିଥାଏ ବା ସେମାନେ କେଉଁ ଶ୍ରେଣୀର ପୋଲିସ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ ରହିଛନ୍ତି ବା ପୋଲିସ ଅଧିକାରୀ ରହିଛନ୍ତି ସେ ନେଇ କୌଣସି ସୂଚନା ଅଛି କି, ସେମାନଙ୍କ ନାଁ କିଛି ଜଣା ଅଛି କି? ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଚିନ୍ମୟ ସେମାନଙ୍କର ନାଁ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁ ଅଧିକାରୀମାନେ ଥିଲେ ବା କର୍ମଚାରୀମାନେ ଥିଲେ ସେମାନଙ୍କ ନାଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ସ୍ପଷ୍ଟ ହେବାକୁ ନାହିଁ। କାରଣ କାହିଁକି ନା ଯେତେବେଳେ କୁହାଯାଇପାରିବ ଯେତେବେଳେ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଯାହା ବି ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛୁ ଆମେ କୌଣସି ପୋଲିସ କର୍ମଚାରୀ ବି ଗୋଟିଏ ଡ୍ରେସ୍ କରୁନାହାନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଡ୍ୟୁଟି ଆୱାର ଭିତରେ ଅଛନ୍ତି ବୋଲି ଏକଥା କହିପାରିବା। କାରଣ କାହିଁକି ନା ଡ୍ୟୁଟି ଆୱାର ଭିତରେ ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନ ଭିତରେ ହିଁ ଏଭଳି କାମ ଚାଲିଛି, ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନ ଭିତରେ ହିଁ ଏମାନେ ପୋଲିସ ଅଧିକାରୀମାନେ ଚାର୍ଜ ଖେଳରେ ମାତିଛନ୍ତି। ଗ୍ରାମ ରକ୍ଷୀଙ୍କଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ସେତେବେଳେ ଯେଉଁ ଓପି ଅଛନ୍ତି ବା ଥାନା ଯିଏ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି ସମସ୍ତ ତମାମ ଅଧିକାରୀମାନେ ସମସ୍ତେ ସେଇ ଚାଷ ଖେଳ ମାଧ୍ୟମରେ ମଧ୍ୟ ପୁରା ମଜଲିସ ଅଛନ୍ତି। ଏବଂ ଅପରପକ୍ଷରେ ଯେଉଁ ବଡ ଅଭିଯୋଗ ଆସେ ଯେଉଁ ଦୃଶ୍ୟ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଯେଉଁଠି ତାସ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ଇଏ ହଉଛି ଯେ ଥାନା ପରିସର ପାଖରେ ଥିବା ଏକ କୋଠରୀ ଯେଉଁ କଥା ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଇଏ ପାଖରେ ରହିଥିଲା ନା ଥାନା ପରିସର ଭିତରେ ରହିଛି ଏବଂ ଯେଉଁ ଗେଟ୍ରେ ତାଲା ପଡ଼ିବାର ଦୃଶ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି ବାସ୍ତବିକ ଭାବରେ ଥାନା ପରିସରରେ କିଏ ଥିଲେ ନା ସେଇଟା ବି ମଧ୍ୟ ବନ୍ଦ ଥିଲା। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହି ରଖୁଛି ମଧ୍ୟ ଚିନ୍ମୟୀ, ଯେଉଁ ଆପଣ ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛନ୍ତି ସାତପୁରା ଫାଣ୍ଡି ଯେଉଁଠି ଲେଖାଯାଇଛି ସେ ହେଉଛି ସାତପୁରା ଫାଣ୍ଡିର କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ। ସେ ଜାଗାରେ ଭିତର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖାଲି, କିନ୍ତୁ ସାତପୁରା ଫାଣ୍ଡିକୁ ସାଇଟ୍କୁ ଲାଗି ଗୋଟେ ରୁମ୍ ରହିଛି, ପୋଲିସ ଘର ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଇପାରିବ। ଯେତେବେଳେ ଭିଡ଼ିଓ ଉତ୍ତୋଳନ ହୋଇଥିଲା ସେଠାରେ ଥିବା ଅଧିକାରୀମାନେ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ପଚାରିଥିଲୁ ଏ ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନରେ କୌଣସି ବାବୁମାନେ ନାହାନ୍ତି କ'ଣ ପାଇଁ, ସେ ସେତେବେଳେ କହିଥିଲେ ଏ କ'ଣ ଥାନା ଭିତର ନୁହେଁ କି, ଏ ଏଠାଇ ତ ବାବୁମାନେ ଅଛନ୍ତି। ସେତେବେଳେ ଆମେ ତାଙ୍କୁ ପଚାରୁଥିଲୁ ଯଦି ଆପଣମାନେ ବାବୁ ଥାନା ବାବୁମାନେ ତାହେଲେ ଆପଣ କେଉଁ ହିସାବରେ ଡ୍ୟୁଟି ବଦଳରେ ଆପଣ ଚାର୍ଜ କରୁଛନ୍ତି, ତାହା ଥାନା ଭିତର ପାଖରେ ଥିବା ଏକ ରୁମ୍, କିନ୍ତୁ ଥାନା ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ବାବୁମାନେ ବସିଥାନ୍ତି ବା ଯେଉଁମାନେ ଅଭିଯୋଗ କରିବାକୁ ହିତାଧିକାରୀମାନେ ଯାଇଥିବେ ବା ଅଭିଯୁକ୍ତମାନେ ଯାଇଥାନ୍ତି ଅଭିଯୋଗକାରୀମାନେ ଯାଇଥାନ୍ତି ସେ ଜାଗାରେ କୌଣସି ଅଧିକାରୀମାନେ ନାହାନ୍ତି। ବିଏସ୍ଏସ୍ ଯେଉଁଠି ରଖାଯାଇଥାଏ ଥାନାର ବିଏସ୍ଏସ୍ ମାନ ସେଠାରେ ମଧ୍ୟ କୌଣସି ଅଧିକାରୀ ନାହାନ୍ତି, ସବୁ ଚେୟାର ଫାଙ୍କା ପଡ଼ିଥିବେ, ପାଖ ରୁମ୍ରେ ମଧ୍ୟ ଚାର୍ଜ କରି ମାତିଛନ୍ତି ସାତପଡ଼ା ପୋଲିସ ଥାନା ଅଧିକାରୀ ବା ଥାନାର ସମସ୍ତ କର୍ମଚାରୀମାନେ। ଏ ଚିତ୍ର ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ଥାନା ସାତପଡ଼ା ଥାନା କଥା କୁହାଯାଉଛି ଏଠାକାର ଆଇଆଇସି କିଏ ଅଛନ୍ତି, ସିଏ ଘଟଣା ସମ୍ପର୍କରେ ଜାଣିଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ, ଏଇଟା କ'ଣ ଦୋକାନ କି, ଯେତେବେଳେ ଇଏ ବାସ୍ତବିକ ଘଟଣାଟି କେଉଁ ସମୟରେ କାଳୁ ଘଟିଥିଲା ପ୍ରଥମେ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବା। ମୁଁ କହି ରଖୁଛି ଯଦି ଚିନ୍ମୟୀ ଆମେ ସମୟ କଥା କହିବାକୁ ଯିବା ପାଖାପାଖି 12:30ଟାରୁ 2:30 ମଧ୍ୟରେ ଚିତ୍ର ଇଏ 12:30ରୁ 2:30 ଚିତ୍ର ଥିବା ବେଳେ ଏ ଥାନା ଯେତେବେଳେ 12:30ରୁ ଗୋଟାଏ ସମୟ ହେଇଛି ବାସ୍ତବିକ ଇଏ ସବୁ ଦୃଶ୍ୟ ଦୋକାନ ମାନଙ୍କରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ ଯେ ସଟର ପକେଇକି ସେପଟେ ପଛପଟେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥାନ୍ତି ଦୋକାନୀ ମାନେ କିମ୍ବା ସେମାନଙ୍କର କୌଣସି ଅଧିକାରୀ ବା ସେମାନଙ୍କର କର୍ମଚାରୀ, କିନ୍ତୁ ଇଏ ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନ, ଲୋକ ଏଠି ଅଭିଯୋଗ ନେଇ ଆସିବେ, 24 ଆୱାର ଖୋଲା ହେବାର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି, କିନ୍ତୁ 12:00ରୁ ଗୋଟାଏ ସମୟ ଭିତରେ ଥାନାରେ ତାଲା ପକାଇକି ଗେଟ୍ରେ ଇଏ ଯେଉଁ ତାସ୍ ଖେଳୁଛନ୍ତି ଇଏ କାହିଁକି, ବାସ୍ତବିକ ଭାବରେ ଆଇଆଇସି କିଏ, ଆଇଆଇସି ଏ ଘଟଣା ସମ୍ପର୍କରେ ଜାଣୁଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ? ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଯେହେତୁ ସତପଡ଼ା ଫାଣ୍ଡିଟି ରହିଛି ବ୍ରହ୍ମଗିରି ଥାନା ଅଧୀନରେ, ବ୍ରହ୍ମଗିରି ଥାନା ମନୋଜ କୁମାର ଶତପଥୀ ହେଉଛନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମଗିରି ଥାନାର ଅଧିକାରୀ, ସେ ଏହା ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଉତ୍ତରଦାୟୀ ରହିବାର ଆବଶ୍ୟକ ରହିଛି, ସେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିବାର ଆବଶ୍ୟକ ରହିଛି। ଅପରପକ୍ଷରେ ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ଏକ ଭିଡ଼ିଓ ବାହାରିଥିଲା ସାତପଡ଼ା ଫାଣ୍ଡିରେ ଯେଉଁ ପୋଲିସ ଜିପ୍ଟିଏ ରହିଛି ତା ନିକଟରେ ଜୁଆ ଖେଳ ଚାଲେ ଏବଂ ସାତପଡ଼ା ନିକଟରେ ଯେଉଁ ଜେଟି ଗୁଡ଼ାକ ରହିଛି ଡଙ୍ଗା ଚାଳକମାନଙ୍କ ଠାରେ ମଧ୍ୟ ଥାନା ଅଧିକାରୀମାନେ ପିସି ନେଉଥିବା ମଧ୍ୟ ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ଅଭିଯୋଗ ଆସୁଥିଲା। ଏ ତମାମ ଘଟଣା ଲାଗି ରହିଥିବା ତମାମ ସମସ୍ୟା ଲାଗି ରହିଥିବା ବେଳେ ସାତପଡ଼ା ଫାଣ୍ଡି ଅଧୀନରେ କିଭଳି ଭାବରେ ସାତପଡ଼ା ଥାନାରେ ଥିବା ସାତପଡ଼ା ଫାଣ୍ଡିରେ ଥିବା ଅଫିସରମାନେ ବା ପୋଲିସ କର୍ମଚାରୀମାନେ କିଭଳି ମନ୍ମୁଖୀ ଭାବେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି ଏ ଚିତ୍ର ହିଁ ବୟାନ କରୁଛି। ବାସ୍ତବରେ ସାତପଡ଼ା ଫାଣ୍ଡିରେ ପୋଲିସ ଅଧିକାରୀ ଯେ ସରକାରଙ୍କ ଠୁ ବେତନ ରହୁଛନ୍ତି ଏବଂ ସାଧାରଣ ଲୋକଙ୍କ ଟଙ୍କାକୁ ଏମାନେ ନେଉଛନ୍ତି ଦରମା ଆକାରରେ, କିନ୍ତୁ ବାସ୍ତବିକ ଭାବରେ ଯେତେବେଳେ ଜଣେ ପୋଲିସ ଚାକିରି କରୁଛି ସେ ତାର ଡ୍ୟୁଟି କ'ଣ ସେ ସମ୍ପର୍କରେ ପୁରା ଅବଗତ, ଯେ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ପୋଲିସ ବର୍ଦ୍ଧି ପିନ୍ଧୁଛି, ପୋଲିସ ପୋଷାକ ପିନ୍ଧୁଛି, ଯେଉଁ କାମରେ ଜଏନ୍ କରୁଛି ମୋର ଡ୍ୟୁଟି କ'ଣ, ଇଏ ରାଜ୍ୟ ପାଇଁ ମୋର କେତେ ଦାୟିତ୍ୱ ରହିଛି, ମୋ ଦାୟିତ୍ୱ କେତେ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ଦରକାର, କିନ୍ତୁ ଏଠି କ'ଣ ଚାଲିଛି ନା ପୋଲିସ ବାବୁମାନେ ତାସ୍ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ସେ ପୁଣି ଥାନା ଫାଣ୍ଡି ଯେଉଁ ରହିଛି ତା ଫାଟକରେ ତାଲା ପକାଇକି, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଏମାନଙ୍କୁ ଲାଜ ଲାଗିବା କଥା ଯେ ଏମାନେ ପୋଲିସ ଚାକିରି କାହିଁକି ବା କରୁଛନ୍ତି।
निश्चित भाव चिन्मय गोटे मान लज्जाजनक चित्र बोली कह जाए पुलिस विभाग ने चाकरी करवा अर्थात लोक सुरक्षा देवाई चाकरी करवा आईन श्रृंखला किभली भाव रही नजर रखा परिवर्तन ए बाबू मैंने किभली भाव चार्ज कार्य मजूल रोचान पुणी ड्यूटी आवर भितर पुणी थाना भितर ड्रेस कोड काढ़ी चार्ज कार्य मजलिस मजा मजलिस करठार कि कहपर निकटवर सतपड़ा निकट अंचल किसी मफिया मैंने संपुक्त से चित्र जहाँ जमापड़ी कारण अनेक दादा अच्छा बाहर लोक मैंने अच्छा ए चित्र देखला क्योंकि कहुपरि पूरी संपूर्ण भाव में अर्थात विशेष भाव सतपड़ा फाँड में आईन श्रृंखला संपूर्ण भाव में विपर्यस्त हो पड़ी एठार पुलिस बाब मैंने चाष खेल कर वास्तव में सुरक्षा दबार संपूर्ण भाव विफल करते आशा कर पूरी एसपी जी अच्छा बारंबार घटना घटी संपर्क में जो मैंने उपरिस्थ अधिकारी मैंने रही पुलिस अधिकारी जानते ना आईआईसी घटना संपर्क में जानते ना एसपी जी रही मुख्य भूमिका हूँ जे जिले में वास्तविक केतोटी थाना रही कौन कार्य पुलिस अधिकारी माने तांको ड्यूटी ठीक से करुछंती ना नहीं ताले एसपी ए सब कौन तदारख करना कि पुलिस विभाग कौन करुछी ताले निश्चित भाव चिन्मय ये चित्र ही कहुई पार्ब वास्तव में पुलिस कि कार्य कर बड़ प्रश्न सृष्टि होती अपर पक्षे दक्ष विजय पूरी आसाई पार तर अनेक कि से आसवापर किसी अधिकारी केजन को निलंबित करजन को बदल कर आशा कर घटना पर दृढ़ तदंत कर कहीं चित्र आज नुहे प्रतिदिन ही चार्ज खेला जाए क्या स्थानीय लोक जहाँ प्रतिक्रिया रोला प्रतिदिन ही थाना भितर चार्ज खेला जाए तेज जी अभोग करने को जाए दुर्व्यवहार करना क्योंकि कहुपर सतपुर फांड समस्त कर्मचारी मैंने वास्तव में सुरक्षा देवा पर मजा मस्ती करेतु सतपुर निकट से फांडी रही से कहुपर ए चित्र जब चार खेल चित्र उत्तोलन से वास्तव में जुआ खेल पैसा कारबार चलता ना तास खेल ता तो स्पष्ट भाव में अनुमान करहनी कि कहीं पूर्व जहाँ अभियोग आर्व जहाँ चित्र सामना को आतपड़ा फांडी निकट में सतपड़ा फांडी जीप निकट में जुआ खेल चलता आसाला जुआ खेल चली था ये तो सांघातिक कथा कि वास्तव में जो चित्र सामना को आसुची जपर्यंत प्रमाणित होइनी सेठारे कौन चली किंतु जहाँ विजुआल कहूँ जे तास खेलुंट वास्तविक भाव में ड्यूटी आवर में ये पुलिस अधिकारी माने तास खेलुं सरकार जो साधारण जनता रही टंका को एमाने वेतन भाव में नौकरी किंतु राज्य में जिते बड़े एम गुरुदायित्व रही किभली आईन श्रृंखला राज्य में ठीक रहीपर ताको तदारख करने कि पुलिस कर्मचारी पुलिस अधिकारी पुलिस विभाग ने चाकरी करजर दायित्व को भूली जाऊँगी एवं ये हीन कम करविक जो दृश्य आम देखु लाज लगभग आवश्यकता रही जड़े पुलिस अधिकारी ड्यूटी समय किभली भाव में थाना रे ताला पकाई तास खेलुं ये कौन थाना अधिकारी ना क्लब घर ये प्रश्न आसवा निहाती आवश्यकता रही कालू बहुत बहुत धन्यवाद कालू आप समस्त चित्र एवं आलोचना हे तो परवर्त समय आम आपडेट फेरी पारू तेरे दर्शक बंधु आप जो चित्र देखुले ये थी पूरी जिला सतपड़ा अंचल सतपड़ा थानार दृश्य थाना अधिकारी माने किभली भाव में दिन साढ़े बारटा रु गोटाए भितर ये दृश्य आसी जो विजुआल टी आसी ये हूँ से ही समय विजुआल से थाना अधिकारी माने गेट रे ताला पकाई पछपटे बसी तास खेलुं प्रश्न उठू ये सरकारी शासन एवं जो आईन व्यवस्था रही ढिला कहीं एस आई जी अच्छा सीए वास्तविक ये सब दिगरे तदंत करा को पुलिस अधिकारी कम करे करूनी सेमानकर ड्यूटी आवर केते समय ड्यूटी आवर से माने कौन काम करुछंती ये सब तदारख हो ना एसपी तो तांको दायित्व करूना यू पूरा सियोर एवं आईआईसी जे रही सीए तो अंत ये घटना संपर्क में अवगत होवार आवश्यकता रही ताहले ये जिते बड़े चित्र सामना को आसुचे ये बड़ प्रश्न सृष्टि होउची हुए तो समस्ते जानी घटना को कौटी ना कौटी मजाक उड़ाऊंटी ये जनसाधारण कारण जनसाधारण टीए जो अभियोग नहीं थाना को जाए जो सब से निराश हुए से प्रथम पुलिस स्टेशन जाए किंतु जदि पुलिस स्टेशन रे एभली काम हो साधारण जनता विश्वास करेंगे क्या आज जीवे क्या पाख को ये प्रश्न आशा करुचु हुए तो एसपी ए घटना को देखु दृढ़ कार्यानुष्ठान निदंत करवास्तविक जदि से जुआ खेल चलता है
ताहले सांघातिक कथा एवं तदंत कराजाय जो अधिकारी माने रहितले समानक विरोध रे कार्यानुष्ठान लिया जाउ समस्त छि वर्तमान रो बिग ब्रेकिंग को एठ रखछु नमस्कार विकास मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल पश्चिम ओडिशा रो प्रथम ओ सर्वाधिक मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल 24 घंटा इमरजेंसी ओ ट्रॉमा केयर सेंटर 5 मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर 60 सज्जा विशिष्ट एनआईसीयू पीआईसीयू ओ आईसीयू रो सुविधा अत्याधुनिक कैथ लैब एमआरआई सहित ब्लड इन्वेस्टिगेशन एवं रेडियो डायग्नोस्टिक लैब विकास मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल फॉर यू फॉर लाइफ